Our Casuarina tree, Toru Dutt, 1856 1877। अवर कैजुरिना ट्री तोरू दत्त की प्रसिद्ध कविताओं में से एक है, जो कि प्रायः पाठ्य पुस्तकों में सम्मिलित की जाती है। इसके 5 स्टैंजाज हैं, जिनमें से 3 स्टैंजाज प्रायः पाठ्य पुस्तकों में सम्मिलित किए जाते हैं। प्रत्येक स्टैंजा 11 पंक्तियों का होता है, जिसकी एक निश्चित लय होती है। आज हम लोग तोरू दत्त की इस आत्मकथात्मक बहुप्रशंसित कविता अवर कैजुरिना ट्री का अध्ययन करेंगे। तोरू दत्त को बहुत ही कम उम्र मिली थी। 21 वर्ष की अल्प वयस में उन्होंने न केवल कविताएं लिखी हैं, वरन फ्रांसीसी भाषा की कविताओं का अनुवाद किया है तथा संस्कृत साहित्य की विषय वस्तु से बहुत सी कविताओं का सृजन किया है। तो उनके बारे में विस्तार से अध्ययन करेंगे। पहले उनकी इस कविता अवर कैजुरिना ट्री के 3 स्टैंजाज अनुच्छेदों का अध्ययन करेंगे। उसके बाद बचे हुए 2 अनुच्छेदों का अध्ययन करेंगे और फिर उनकी कविता की कुछ विशेषताओं को रेखांकित करेंगे। तो पहला अनुच्छेद है, लाइक अ ह्यूज पाइथन विंडिंग राउंड एंड राउंड द रग्ड ट्रंक indented deep with scars up to its very summit near the stars a creeper climbs in whose embraces bound no other tree could live but gallantly the giant wears the scarf and flowers are hung in crimson clusters, all the boughs among, whereon all day are gathered bird and bee, whereon all day are gathered bird and bee, and oft at night the garden overflows with one sweet song that seems to have no close, sung darkling from our tree while men repose. When first my casement is wide open thrown at dawn, my eyes delighted on it rest, sometimes and most in winter on its crest a grey baboon sits statue-like alone, watching the sunrise, sits statue-like alone watching the sunrise, while on lower boughs his puny offspring leap about and play, and far and near kokilas hail the day, and to their pastures wend our sleepy cows, and to their pastures wend our sleepy cows, and in the shadow
on the broad tent cast by that hoary tree, so beautiful and vast. The water lilies spring like snow enmeshed, but not because of its magnificence. But not because of its magnificence, dear is the casuarina to my soul. Beneath it we have played, beneath it we have played, though years may roll. O sweet companions, loved with love intense, for your sake shall the tree be ever dear. Blent with your images, it shall arise in memory till the hot tears blind mine eyes. What is that dirge like murmur that I hear, like the sea breaking on a single beach, like the sea breaking on a single beach. It is the tree's lament, an eerie speech. It is the tree's lament, an eerie speech. It is the tree's lament, an eerie speech, that happily to the unknown land may reach. That happily to the unknown land may reach. To the unknown land may reach. तुरु दत्त। इसे जो है विस्तार से देखते हैं, इसका अर्थ देखते हैं। लाइक अ ह्यूज पाइथन, जैसे कि बड़ा सा अजगर हो, विंडिंग राउंड एंड राउंड, और किसी वो गोल गोल क्या है घूम रहा हो। तो यहाँ पर कैजुरिना वृक्ष का वर्णन है। तो कैजुरिना वृक्ष पर एक लता लिपटी हुई है। तो लता कैसी है, जैसे कि ह्यूज पाइथन, बड़ा सा अजगर जैसी लता है, शक्तिशाली है, और इस कैजुरिना के चारों ओर क्या है, राउंड एंड राउंड लिपटी हुई है। द रग्ड ट्रंक इंडेंटेड डीप विद स्कार्स, तो कैजुरिना का जो ट्रंक है, तना है, खुरदरा तना है, उसमें बड़े बड़े व्रण चिन्ह हैं, स्कार्स हैं, घाव के चिन्ह हैं, गहरे हैं, डीप हैं, और वे उसमें कटे हुए हैं, इंडेंटेड हैं। अप टू इट्स वेरी समिट नियर द स्टार्स, जो कैजुरिना का जो शिखर है वो इतना ऊंचा है जैसे कि वो तारों के पास तक पहुंच गया हो। तो वहां तक अ क्रीपर क्लाइम्स, एक लता चढ़ी हुई है। इन हुज एम्ब्रेसेस बाउंड नो अदर ट्री कुड लिव, और वो लता इतनी शक्तिशाली है कि उसकी जकड़न से, उसके एम्ब्रेसेस से कोई भी दूसरा पेड़ जीवित नहीं रह सकता था। बट गैलेंटली द जायंट वियर्स द स्कार्फ, परंतु ये जो कैजुरिना का वृक्ष है, ये बहादुरी से, गैलेंटली, जायंट, ये विशालकाय कैजुरिना का वृक्ष, वियर्स द स्कार्फ, इसे एक स्कार्फ की तरह, यानी सिर को लपेटने वाले रूमाल या स्कार्फ की तरह इसे धारण किए हुए है, इसे पहने हुए है। एंड फ्लावर्स आर हंग इन क्रिम्जन क्लस्टर्स, और ऑल द बोज एमंग, और उसकी सारी शाखाओं में क्रिम्जन, लाल गुच्छों में फूल लटके हुए हैं। कैजुरिना की सारी शाखाओं में लाल गुच्छों में फूल लटके हुए हैं। फ्लावर्स आर हंग वेयर ऑन ऑल डे आर गैदर्ड बर्ड एंड बी, इस वृक्ष पर सारे दिन पक्षी और मधुमक्खियाँ
एकत्रित होती हैं। एंड आफ्टर एट नाइट द गार्डन ओवरफ्लोज, और प्रायः रात में जो बगीचा है वो गूंज उठता है, भर उठता है। विद वन स्वीट सॉन्ग दैट सीम्स टू हैव नो क्लोज, एक मीठे गीत से लगता है जिसका कोई अंत ही नहीं है। टू हैव नो क्लोज। संग डार्कलिंग फ्रॉम आवर ट्री, जो रात में हमारे वृक्ष के द्वारा गाया जाता है। वाइल मैन रिपोज, जबकि प्रायः व्यक्ति आराम कर रहे होते हैं। वाइल मैन रिपोज। तो इसका पहला अनुच्छेद था। दूसरा अनुच्छेद देखते हैं। When first my casement is wide open thrown, जब सुबह केसमेंट खिड़की विंडो में, यानी कवि बोलती है कि जब वो सुबह खिड़की को खोलती है। वाइड ओपन थ्रोन, सुबह जो है वो When my casement is wide open thrown। जब सुबह पूरी खिड़की को खोला जाता है। एट डॉन, उषा काल में। माई आईज डिलाइटेड ऑन इट रेस्ट, मेरी आंखें इस वृक्ष के ऊपर आ जाती हैं और मुझे बहुत ही खुशी होती है। डिलाइटेड। समटाइम्स एंड मोस्ट इन विंटर, कभी कभी और अधिकतर जाड़ों में। ऑन इट्स क्रेस्ट, इसकी चोटी पर, इसके शिखर पर। अ ग्रे बैबून, एक भूरा बंदर। सिट्स स्टैचू लाइक एलोन, अकेले मूर्तिवत बैठा रहता है। वाचिंग द सनराइज, और यह बंदर सुबह को सूर्योदय को देख रहा होता है। वाइल ऑन लोअर बोझ, जबकि नीचे की शाखाओं पर। हिज प्यूनी ऑफ स्प्रिंग लीप अबाउट एंड प्ले, उसके छोटे छोटे प्यूनी बच्चे उछल रहे होते हैं और खेल रहे होते हैं। एंड फार एंड नियर कोकिलाज हेल द डे, पास और दूर कोयल दिन का स्वागत कर रही होती हैं। हेल, स्वागत करना। एंड टू देयर पास्चर्स वेंट आवर स्लीपी काउज, और हमारी सोई सी गायें, सोते हुए गायें। स्लीपी काउज, यानी नींद को आंखों में भरे हुए गायें। अपने चारागाहों की ओर जा रही होती हैं। एंड टू देयर पास्चर्स वेंड आवर स्लीपी काउज, और चारागाहों की ओर हमारी नींद से भरी हुई गायें जा रही होती हैं। एंड इन द शैडो ऑन द ब्रॉड टेंट कास्ट बाई दैट होरी ट्री, होरी ओल्ड, पुराना, सो ब्यूटीफुल एंड वास्ट, और इस खजूरिना वृक्ष के पास एक तालाब है। तो जो हमारा ये पुराना वृक्ष है उसकी जो शाखाएं हैं, जो लंबी चौड़ी वितान बनाती हैं, एक टेंट बनाती हैं, उसकी जो छाया है वो इतनी सुंदर है और इतनी चौड़ी है, इतनी बड़ी है, वास्ट, और उसकी छाया उस तालाब पर पड़ती है, तालाब के पानी में पड़ती है या उसकी छाया पड़ती है। इस होरी ट्री, इस पुराने वृक्ष की जो ब्यूटीफुल एंड वास्ट जो शैडो है, जिसके इसकी शाखाओं ने एक ब्रॉड टेंट की तरह बनाया है, वो पड़ती है। द वाटर लिलीज स्प्रिंग, उस तालाब में कुमुदिनी सफ़ेद होती हैं, कुमुदिनी खिलती हैं या उछलती हैं। लाइक स्नो इनमेस्ट, और वे कुमुदिनियाँ एक इनमेस्ट इकट्ठा हुई
बर्फ की ढेर सी लगती हैं। पोएट का जो ये अनुच्छेद है ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये पोएट की कवि की मानसिक यात्रा का वर्णन करता है तथा इसमें बताया गया है कि कैजुरीना उसे क्यों प्रिय है। वो कैजुरीना ट्री जो है, आवर कैजुरीना ट्री, उसको क्यों इतना प्रियतर लगता है। कैजुरीना बहुत ही शानदार है, बहुत ही मैग्निफिसेंस है, बट नॉट बिकॉज ऑफ इट्स मैग्निफिसेंस। डियर इज द कैजुरीना टू माई सोल। जो कैजुरीना है ये मेरी आत्मा को केवल इसलिए नहीं प्रिय है कि ये बहुत ही शानदार है, बहुत ही मैग्निफिसेंट है। बीनीथ इट वी हैव प्लेड। इसके नीचे हम लोग खेले हैं। तो हम लोगों का मतलब है कि तोरू, उसकी बड़ी बहन ओरू तथा उसका भाई अबजू, तीनों लोग बचपन में इस कैजुरीना के नीचे खेलते थे। अबजू का भी निधन कम समय में हो जाता है। ओरू भी 20 साल में मर जाती है और बाद में तोरू जो है 21 साल में मरती है। तो तोरू कहती है कि ये पेड़ हमें इसलिए प्रिय है क्योंकि बीनीथ इट वी हैव प्लेड दो ईयर्स में रोल, यद्यप साल बीत गए हैं। ओ स्वीट कंपेनियन लव्ड विद लव इंटेंस। ओ प्यारे साथियों, तो ये अपने भाई और बहन के लिए कह रही है। ओ स्वीट कंपेनियंस, ओ प्यारे साथियों, लव्ड विद लव इंटेंस, जिनको अत्यधिक तीव्र प्यार से मैंने प्यार किया है, जिनको बहुत ही शिद्दत से मैंने प्यार किया है। लव इंटेंस। फॉर योर सेक शैल द ट्री बी एवर डियर। तुम लोगों के लिए, फॉर योर सेक, तुम लोगों के लिए ये पेड़ मुझे हमेशा प्रिय रहेगा। शैल द ट्री बी एवर डियर, ये पेड़ हमेशा, ये वृक्ष हमेशा प्रिय रहेगा। ब्लेंड विद योर इमेजेज, इसमें आप तुम्हारी जो छवि है, छवियां हैं, वे निहित हैं। इट शैल एराइज इन मेमोरी, ये जो है मेरी स्मृति में दिखाई पड़ता है। टिल द हॉट टीयर्स ब्लाइंड माइन आईज, जब तक कि गर्म आंसू मेरी आँखों को अंधा नहीं कर देते, यानी जब मेरी आँखों में आंसू आ जाते हैं, मुझे कुछ दिखाई नहीं पड़ता है, तब तक, उसके पहले तक मुझे सारी इमेजेज हैं, एक वृक्ष है, ये दिखाई पड़ता है। What is that dirge like murmur that I hear? डर्ज माने विलाप होता है। ये विलाप जैसी ध्वनि कौन सी मैं सुनता हूँ या सुन रही हूँ। पोएट कहती है कि विलाप जैसी इस कैजुरीना वृक्ष से कौन सी मैं ध्वनि सुन रही हूँ। ओनोमाटोपिया भी है और ओनोमाटोपिया है और सिमली है। लाइक द सी ब्रेकिंग ऑन ए सिंगल बीच, सिंगल कंकड़ होता है, बीच तट होता है। जैसे तट पर एक कंकड़ समुद्र में फेंका जाए तो उसकी लहरें टूटने लगती हैं, वैसे मेरी जो स्मृति है उसके समुद्र में एक लहरें उठ रही हैं और उसमें एक विक्षोभ आ रहा है। ये कविता ऑटोबायोग्राफिकल है और पोएट कहती है इट इज़ द ट्रीज लैमेंट एंड ईयरी स्पीच। ये जो मुझे डर्ज लाइक मरमर, ये जो विलाप मुझे सुनाई पड़ रहा है, ये वृक्ष का विलाप है। ट्रीज लैमेंट एंड ईयरी स्पीच, एक बहुत ही विचित्र, बहुत ही अजीब सी ध्वनि है। दैट हैप्पी टू द अननोन लैंड में रीच, जो शायद उस अज्ञात दुनिया तक जहाँ मेरे भाई बहन हैं
वहाँ पहुँचे। तो ये 3 पैरा थे तोरू दत्त के कैजुरिना ट्री के। अब शेष 2 पैरा और देखते हैं। तोरू दत्त अवर कैजुरिना ट्री, स्टैंजा 4 and 5। 4 Unknown yet well known to the eye of faith, I have heard that well far, far away, that well far, far away. In distant lands by many a sheltered bay, when slumbered in his cave the water wraith, when slumbered in his cave the water wraith, and the waves gently kissed the classic shore of France or Italy beneath the moon, when earth lay tranced in dreamless swoon, and every time the music rose before mine inner vision rose a form sublime, thy form, O tree, in my happy prime, I saw thee in my own loved native clime. Unknown yet well known to the eye of faith। तो पोएटिस या पोएट ने कहा था, कॉमन नाउन में तो अब पोएट कहते हैं, चाहे वुमन हो चाहे मैन हो। तो अननोन एट वेल नोन टू द लैंड टू द आई ऑफ फेथ, आई हैव हर्ड दैट वेल फार फार अवे। अननोन एट वेल नोन टू द आई ऑफ फेथ, यद्यपि अज्ञात है लेकिन मेरी आस्था की आँखों से ये मुझे वेल नोन है, मुझे पूरी तौर पर ज्ञात है। आई हैव हर्ड दैट वेल फार फार अवे, अरे इस विलाप को मैंने सुदूर, बहुत दूर, यहाँ से दूर मैंने सुना है। इन डिस्टेंट लैंड्स बाय मेनी अ शेल्टर्ड बे, दूर के देशों में समुद्र के पार जहाँ बहुत सारी खाड़ियाँ हैं, बेज हैं, समुद्र हैं। When slumbered in his cave the water wraith, WRAITH, रेत का अर्थ होता है अपारिशन, भूत प्रेत आदि होते हैं। जहाँ समुद्र में, गहरी कंदराओं में, जल में स्मृतियों के प्रेत या प्रेतों जैसी छाएं, शैडोज पड़ी होती हैं। एंड द वेव्स जेंटली किस्ड द क्लासिक शोर, और समुद्र की लहरें इन महान देशों के तटों को चूमती हैं। अब फ्रांस और इटली, फ्रांस के तट को चूमती हैं, इटली के तट को चूमती हैं। बीनीथ द मून व्हेन अर्थ ले ट्रांस्ड इन अ ड्रीमलेस सून, सून मूर्छा, ड्रीमलेस बिना सपनों की, तो बीनीथ नीचे, चंद्रमा के नीचे जहाँ पृथ्वी निःस्वप्न सो रही होती है। एंड एवरी टाइम द म्यूजिक रोज, और हर समय संगीत उठता है। बिफोर
माई इनर विजन रोज ए फॉर्म सबलाइम, और मेरा जो अंदर से एक दृश्य, एक बहुत ही सुंदर दृश्य, सबलाइम, एक बहुत ही ललित दृश्य, बहुत ही सुंदर दृश्य उभरता है। दाई फॉर्म ओ ट्री एज इन माई हैप्पी प्राइम, ओ वृक्ष तेरा रूप मुझे दिखाई पड़ता है जैसे मैं अपने महत्वपूर्ण अवस्था में खुशी खुशी देखा करती थी। ऐसा दी, तो जैसे मैंने अपने प्राइम टाइम में, अपने महत्वपूर्ण जीवन के क्षणों में तुझे देखा था, वैसा दृश्य उभरता है। इन माई ओन लव्ड नेटिव क्लाइम, मेरे अपने प्रिय देसी वातावरण में जब मैंने तुम्हें देखा था तो वैसा दृश्य आता है। देखिए, इसका अर्थ ये आता है कि पोएटेस कहती है कि तोरुदत्त पढ़ने के लिए फ्रांस इटली गई थी, तो वो बोलती हैं कि जब मैं फ्रांस में रहती हूँ या इटली में रहती हूँ, और फ्रांस इटली में क्या है, वे समुद्र के चारों ओर या उनके पास समुद्र है, तो इटली तो प्रायद्वीप है, तो जो समुद्र अच्छा, वहाँ जाने के लिए जलयानों से तब जाया जाता था, तो जो समुद्र से जब मैं उनके तट को छूती थी, वहाँ पहुँचती थी, और इसी का कविता में उन्होंने वर्णन किया है कि उस समय जो पृथ्वी थी वो चंद्रमा ऊपर था और उसकी चांदनी में निःस्वप्न में पृथ्वी सो रही होती थी। तो जो पोएटेस है, जो कवि है, वो कहती है कि उस समय भी उसे कैजुरीना वृक्ष याद आता था, और कैजुरीना की वह छवि याद आती थी जो उसके बचपन में थी, यानी उसे अपने भाई बहन याद आते थे, एक बड़ा सा वृक्ष याद आता था और उसके नीचे वे खेलते हुए याद आते थे। आई सा दी इन माई ओन लव्ड नेटिव क्लाइम, और वो बोलती है कि अपने प्रिय देसी वातावरण में, यानी उनको जो अपना देश बंगाल है वो याद आता है, और वो बंगाल को बहुत प्यार कर रही होती हैं। तो लास्ट इसका पैरा है, देयर फॉर आई फेन ग्लैडली, खुशी खुशी, वुड कॉन्सिक्रीट अ ले, कॉन्सिक्रीट स्थापित करना, ले गीत, इसलिए मैं खुशी खुशी एक गीत लिख रही हूँ। देयर फॉर आई फेन वुड कॉन्सिक्रेट ए ले, अनटू द ऑनर, तुम्हारे सम्मान में है कैजुरीना, तुम्हारे सम्मान में एक गीत खुशी खुशी लिख रही हूँ। ट्री बिलवेड ऑफ दोज हु नाउ इन ब्लेस्ड स्लीप, पेड़ वृक्ष तुम उन लोगों को प्रिय थे, ट्री बिलवेड ऑफ दोज, ट्री वृक्ष बिलवेड ऑफ दोज उन लोगों को प्रिय थे, हु नाउ इन ब्लेस्ड स्लीप फॉर ए रिपोज, जो कि अब सो रहे हैं। ब्लेस्ड स्लीप, फॉर ए, एक अर्थ होता है ऑलवेज, रिपोज जो नींद में है, यानी जिनकी मृत्यु हो चुकी है। ब्लेस्ड स्लीप ये डेथ के लिए आया है। तो इनके भाई अब्जू, इनकी बहन औरू, उनकी मृत्यु हो चुकी है और वो हमेशा के लिए ऑलवेज, हमेशा के लिए नींद में सोए हुए हैं। तो उन लोगों के सम्मान में मैं ये कविता लिख रही हूँ। डियरर देन लाइफ टू मी, वे सभी लोग जीवन से भी ज़्यादा मुझे प्रिय थे। डियरर देन लाइफ टू मी, वे मुझे जीवन से भी ज़्यादा प्रिय थे। अलास वर दे, वे वास्तव में मुझे जीवन से ज़्यादा प्रिय थे।
mayst thou be numbered when my days are done, when my days are done, जब मेरे भी दिन समाप्त हो जाएं, यानी जब मैं भी मर जाऊं। तोरो कहती है जब मैं भी मर जाऊंगी। mayst thou be numbered, you may be numbered with deathless trees, तो तुम भी मृत्युहीन वृक्षों की पंक्ति में आ जाओगे, उन वृक्षों की जिनका निधन नहीं होता है, उनमें तुम्हारी भी गणना होगी। लाइक दोज इन बोरोडेल, जैसे ये बोरोडेल प्रॉपर नाउन है और लेक डिस्ट्रिक्ट जो है जहाँ पर वर्ड्सवर्थ रहा करते थे, तो वर्ड्सवर्थ ने कविता लिखी थी बोरोडेल के ऊपर। तो जैसे कि बोरोडेल घाटी के वृक्ष हैं जिन पर वर्ड्सवर्थ ने कविता लिखी है। अंडर हुज ऑफुल ब्रांचेस लिंगर्ड पेल, जिनकी जो शाखाएं हैं, जिनकी विशालकाय शाखाएं हैं। फियर देम ट्रेम्बलिंग होप एंड डेथ द स्केल्टन एंड टाइम द शैडो। तो वे वृक्ष क्या हैं वर्ड्सवर्थ की कविता में, जो यू के वृक्ष हैं बोरोडेल के, तो वे अमर हो गए हैं। वैसे ही कैजुलिना ट्री, तुमको भी मैं अपनी कविता से जो है अमर कर दूंगी। एंड दो वीक द वर्स, यद्यप मेरी जो कविता है वो वर्ड्सवर्थ की तरह अच्छी नहीं है। एंड दो वीक द वर्स दैट वुड द ब्यूटी फेन, ओ फेन रिहर्स, फेन ग्लैडली, तो जो मैं कविता लिखूंगी उसमें तुम्हारी सुंदरता ब्यूटी, मैं उसका खुशी खुशी रिहर्स, उसका प्रारंभ से अंत तक उसका वर्णन करूंगी। मे लव डिफेंड दी फ्रॉम ओब्लिवियन कर्स, जो विस्मृति का अभिशाप है उससे मेरा प्यार तुम्हारी सुरक्षा करे। मे लव डिफेंड दी फ्रॉम ओब्लिवियंस कर्स, मेरा प्यार जो विस्मृति है उसके अभिशाप से तुम्हारी रक्षा करे। तो इस तरह 5 स्टैंजाज की 5 अनुच्छेदों की तोरू दत्त की अमर कविता है अवर कैजुलिना ट्री। अब इसके बारे में कुछ और अध्ययन करते हैं। कुछ मीनिंग से देख लेते हैं। स्लम्बर, अ शॉर्ट स्लीप, रिपोज, टू स्लीप लाइटली, टू डोज। तो स्लम्बर वर्ब ट्रांजिटिव है, इसका नाउन होता है शॉर्ट स्लीप और वर्ब होता है टू डोज, टू स्लीप लाइटली, हल्का सोना। WRAITH, रेथ, ये भी नाउन है। एन एपैरिशन ऑफ अ पर्सन अबाउट टू डाई और जस्ट आफ्टर डेथ, भूत प्रेत। सून, ये वर्ब इंट्रांजिटिव है। टू सिंक इनटू अ फेंटिंग फिट, टू फेंट, अ फेंटिंग फिट, सिंकोप। फेन एडजेक्टिव और एडवर्ब दोनों है। विद प्लीजर, ग्लैडली, आनंद सहित, प्रसन्नता पूर्वक। फेन। कॉन्सिक्रेट, वर्ब ट्रांजिटिव, टू हैलो, HALLOW, टू सैंक्टिफाई, धार्मिक कार्य के लिए उत्सर्ग कर देना, पवित्र करना, संस्कार करना, प्रतिष्ठा करना। AYE, एडवर्ब, ऑलवेज, एवर, सर्वदा। अब इसके कुछ तथ्य हैं। बोरोडेल, ये लास्ट में आया था, तो बोरोडेल इज अ वैली एंड सिविल पेरिश इन द इंग्लिश लेक डिस्ट्रिक्ट, अ वैली इन लेक डिस्ट्रिक्ट।
तो जो लेक डिस्ट्रिक्ट है इंग्लैंड में है, उसकी एक घाटी का नाम है बारोडेल। द पोएम अंडरलाइंस द इम्पोर्टेंस ऑफ मेमोरीज इन ह्यूमन लाइफ। तोरू दत्त immortalizes the tree for the sake of her loved ones by writing a poem for it. Toru Dutt, 1856-1877, birth March 4, 1856, death August 30, 1877, father Babu Govind Chandra Dutt, mother Kshetramani Mittar. Toru was highly influenced by French Romanticism, French language and literature. Our Casuarina Tree is a splendid Christian poem. जो अवर कैजुरिना ट्री है वो क्रिश्चियन पोम मानी जाती है। तो ये महत्वपूर्ण पॉइंट है। अवर कैजुरिना ट्री इज अ स्प्लेंडेड क्रिश्चियन पोम। 511 lined stanza. Each stanza has the rhyme ABBA CDDC EEE. इसके राइम है ABBA CDDC EEE. Appreciation. The poem Our Casuarina Tree is taken from ancient ballads and legends of Hindustan. The poetess has described the beautiful tall casuarina tree which has become dearer to her soul because she passed her early childhood with her playmates under the comely shade of the tree. The poem is an allegory of 5 stanzas. By giving the tree a personal touch and making it responsive to human emotions, the poetess has made the poem intensely human. इसमें कुछ प्रसिद्ध फिगर ऑफ स्पीच हैं, देखते हैं। सिमली लाइक अ ह्यूज पाइथन ऑन मोटोपिया प्लस सिमली व्हाट इज दैट डर्ज लाइक मर्मर दैट आई हियर लाइक द सी ब्रेकिंग ऑन अ सिंगल बीच। हाइपरबोल बट गैलेंटली द जायंट वियर्स द स्कार्फ। अपोस्ट्रॉफी O sweet companions, loved with love intense, for your sake shall the tree be ever dear. Personification, it is the tree's lament and eerie speech. इसकी समरी देख लेते हैं। द पोम बिगिंस विद डिस्क्रिप्शन ऑफ द ट्री। द कैजुरिना ट्री इज रग्ड एंड ह्यूज। अ क्रीपर लाइक पाइथन इज entwined the tree. The casuarina tree is covered with a creeper which bears red crimson flowers which appear as though the tree is wearing a colorful scarf.
Often at night, the garden echoes the song of a nightingale. At dawn, when the poet opens her window, she is delighted to see a grey baboon monkey sitting on the crest of the tree, seeing the sunrise with her younger ones leaping and playing in the tree's bough. Toru Dutt says that it is not because of the majestic appearance of the casuarina tree dear to her heart and soul, but also she, along with her siblings, spent happy moments under it. Toru Dutt has brought out the theme of nature as something that shares feelings with humans, that lightens the burden of the heart. तोरू दत्त कहती हैं कि कैजुरीना उनको इसलिए नहीं पसंद है कि वो बहुत विशालकाय है, केवल इसलिए नहीं पसंद है, इसलिए भी पसंद है कि अपने भाई और बहन के साथ वो उसके नीचे खेला करती थी। अब इसमें जो प्रकृति है वो मनुष्य के जो बर्डन है उसके भार को बांट लेती है, ऐसा भी एक इसका थीम है। The poet says that even in France and Italy, where the poet studied, she can hear the trees lament. The poet wishes to consecrate the tree's memory and importance for the sake of those who are now dead, and looks ahead her own death, hoping that the tree be spared obscurity. जो पोएटिस है वो कविता इसलिए लिखना चाहती है कि वो अपने मृत भाई बहनों की स्मृति को संजोना चाहती है, और वो ये भी चाहती है कि जो वृक्ष है वो विस्मृति से बचा रहे। Toru Dutt immortalizes the tree through this poem. Like Wordsworth sanctified the yew trees of Borrowdale. तो जैसे वर्ड्सवर्थ ने बोरोडेल के यू पेड़ों का वर्णन करके अपनी कविता में अमर कर दिया है, वैसे कवि तोरू दत्त कैजुरीना ट्री को अपने गीत के द्वारा अमर करना चाहती हैं। तोरू दत्त एक्सप्रेसेज हर विश दैट लव शील्ड हर ट्री अगेंस्ट द कर्स ऑफ forgetfulness, oblivion. Thank you.